العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزیز طلباء اعظام، نجاست کا بیان چل رہا ہے. گزشتہ اسباق میں آپ کے سامنے نجاست کی دو قسموں کو بتفصیل بیان کیا. اب اگر بدن یا کپڑے پر ناپاکی یا نجاست لگ جائے تو اس کو پاک کرنے کی کیا صورت ہے، کیا طریقہ ہے، اس کو بیان کر رہے ہیں. عنوان ہے نجاست لگی چیزوں کو پاک کرنے کا طریقہ. جو چیزیں خود تو نجس نہیں ہیں لیکن نجاست لگنے سے ناپاک ہو گئی ہیں، ان کے پاک کرنے کے مختلف طریقے ہیں. بعض چیزیں دھونے سے ہی پاک ہوتی ہے، بعض چیزیں پونچھنے، رگڑنے یا مٹی سے مانجھ ڈالنے سے پاک ہو جاتی ہے. اسی طرح بعض چیزیں ملنے اور کھرچنے سے پاک اور صاف ہو جاتی ہے، بعض چیزیں سوکھ جانے سے ہی پاک ہو جاتی ہے. ان تمام اشیاء کی تفصیل نمبر وار ذکر کی جاتی ہے تاکہ یاد رکھنے میں سہولت ہو. ایک تو ہے کہ ایک چیز بذات خود ناپاک ہے، اور ایک ہے کہ ایک چیز پاک تھی، اپنی ذات کے اعتبار سے وہ پاک ہے لیکن ناپاکی لگنے کی وجہ سے وہ ناپاک ہو گئی. اب کسی چیز پر ناپاکی لگ جائے تو ظاہر ہے کہ اس کو پاک کرنا بھی ضروری ہے. تو سوال ہوتا ہے کہ پاک کیسے کریں گے؟ تو یہاں سے وہی چیز بیان کر رہے ہیں کہ اگر کسی چیز پر، بدن پر ناپاکی لگ جائے تو اس کو پاک کرنے کے مختلف طریقے ہیں. یا تو وہ چیز ایسی ہے کہ دھونے سے پاک ہو جاتی ہے، یا وہ چیز ایسی ہے کہ صرف پونچھنے سے، یا دھوپ میں سکھا دینے سے، یا مٹی سے مانجھ ڈالنے سے، یا کسی چیز کے کھرچ لینے سے پاک ہو جاتی ہے. ہر چیز بھی تفصیل آگے بیان کر رہے ہیں. پاک کرنے کے طریقے. نمبر ایک، دھونا. اس عنوان کے تحت تفصیل سے بیان کر رہے ہیں کہ کسی چیز کو دھو کر پاک کرنا ہے تو اس کو کس طرح دھویا جائے، اور کیا چیز دھونے سے پاک ہوتی ہے، اور کیا چیز ہے جو دھونے سے پاک نہیں ہوتی ہے. ان تمام چیزوں کو یہاں بیان کر رہے ہیں. نجاست کو دور کرنے کے لیے سب سے بڑا طریقہ دھونا ہے. اگر نجاست مرئیہ ہے، گزشتہ اسباق میں آپ کے سامنے یہ بیان کیا کہ نجاست مرئیہ اس نجاست کو کہتے ہیں جو نظر آتی، اور ایک نجاست وہ ہوتی ہے جو نظر نہیں آتی ہے لیکن ناپاک ہوتی. اگر نجاست مرئیہ ہے یعنی کپڑے یا جسم پر لگنے کے بعد اس کا وجود اور جسم نظر آتا ہے، تو اس سے پاکی حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کپڑے یا بدن وغیرہ کو اتنا دھو دیا جائے جس سے اس نجاست کا عین اور جسم ختم ہو جائے. یعنی کوئی ناپاک چیز ہو، اس ناپاکی کو اتنا دھویا جائے اور اتنا صاف کیا جائے کہ وہ ناپاکی بذات خود بدن یا کپڑے سے جدا ہو جائے. ہاں، یہ مقصد ایک مرتبہ دھونے سے ہی حاصل ہو جائے یا کئی مرتبہ دھونا پڑے. یعنی بیان یہ کر رہے ہیں کہ مقصد ناپاکی کو ختم کرنا ہے، مقصد پانی کو زیادہ یا کم بہانا نہیں.
अगर कोई नापाकी ऐसी लगी हुई है कि अगर उसको 2-3-10 मर्तबा धोया गया लेकिन नापाकी खत्म नहीं हुई, तो आपको आपके लिए नापाकी को खत्म करना जरूरी है। और अगर नापाकी इस तरह लगी हुई है कि अगर एक मर्तबा अगर पानी से धो लिया जाए वो खत्म हो जाए, तो भी नापाकी खत्म हो जाएगी और वो चीज पाक हो जाएगी। मकसद नापाकी खत्म करना है, और वो मकसद एक मर्तबा धोने से हासिल हो जाए या कई मर्तबा धोना पड़े। अगर नजासत एक मर्तबा धोने से धुल जाती है तो अगरचे मकसूद हासिल हो जाने की वजह से कपड़ा पाक हो जाएगा, ताहम 3 मर्तबा धो लेना अफजल और बेहतर है। एहतियाती तदबीर भी यह है कि अगर कम से कम 3 मर्तबा धो ले तो इंसान का दिल भी इस बात को मान ले कि हाँ वाकई नापाकी खत्म हो चुकी है और वो चीज पाक हो गई है। ये बात खूब जहन नशीन रहे कि धोने में महज उस नजासत का ऐन और वजूद खत्म करना जरूरी है, अगरचे उसका दाग धब्बा और उसकी बदबू खत्म ना हो, जैसे खून का दाग और धब्बा। अभी मैंने बताया कि मकसद तो ऐन नजासत और नापाकी के जिस्म को खत्म करना है और उसके वजूद को खत्म करना है। अगर कोई नापाकी ऐसी हो कि उसका कलर, उसका रंग, उसका धब्बा अगर कपड़े पर लग जाए और वो जुदा ना होता हो लेकिन नापाकी खत्म हो गई, तो उस दाग धब्बे के होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो चीज पाक हो जाएगी। जैसे खून है, खून का अगर धब्बा लग गया, आपने उसको अच्छी तरह धोया, नापाकी को खत्म कर दिया, लेकिन खून का धब्बा खत्म नहीं हुआ है, तो आमतौर पर लोग मालूमात न होने की वजह से ये समझते हैं कि नापाकी खत्म नहीं हुई है। हालांकि नापाकी खत्म हो चुकी है, हाँ ये धब्बा खत्म नहीं हुआ है, और वो नापाकी खत्म होने की वजह से कपड़ा, बदन या जो भी चीज हो वो पाक हो गई है। नजासत का ऐन या वजूद को जाहिल करने के बाद अगरचे उसका दाग धब्बा सरफ या साबुन से या गर्म पानी से दूर करना मुमकिन हो, तब भी शरीयत मुतहरा इस बात की तकलीफ नहीं देती, ताहम अगर कोई इस्तेमाल करना चाहे तो अच्छा है। यहां ये बयान कर रहे हैं कि ऐन नजासत को खत्म करने के बाद अगर धब्बा बाकी रह जाए और उसको किसी आला या किसी चीज के जरिए खत्म करना मुमकिन हो, तो भी शरीयत मुतहरा अपने बंदों को इस बात का मुकल्लफ नहीं करती है, उसके ऊपर इस बात को जरूरी करार नहीं देती है कि दाग धब्बे को खत्म करना जरूरी है। क्योंकि मकसद तो था नापाकी को खत्म करना, नापाकी खत्म हो चुकी है, अगर दाग धब्बा गर्म पानी के इस्तेमाल की वजह से या सरफ साबुन के इस्तेमाल की वजह से या कोई और केमिकल के इस्तेमाल की वजह से खत्म करना मुमकिन हो, तो भी खत्म करना जरूरी नहीं है। अगर कोई शख्स इत्मीनान कल्ब के लिए, ज्यादा सफाई के लिए अगर इन चीजों का इस्तेमाल करता है तो शरीयत उसको रोकती भी नहीं है, लेकिन शरीयत ऐसा करने पर मजबूर भी नहीं करती है। नजासत मुलाहजा, याद रहे कि नजासत मरईया के दूर करने के लिए जिस तरह पानी इस्तेमाल करना दुरुस्त है, उसी तरह वो माए चीज यानी जो बहने वाली हो और पानी की तरह पतली हो तो इस्तेमाल करना जायज है, जिससे उस नजासत का ऐन जाइल हो सकता है। फरमाते हैं कि नजासत मरईया और दिखने वाली नजासत को जिस तरह पानी से दूर कर सकते हैं, उसी तरह हर उस चीज से भी नापाकी को दूर कर सकते हैं जिससे नापाकी का ऐन जाहिर हो सकता है। जैसे सिरका या गुलाब का पानी, ये
पानी की तरह बहने वाली चीज है, और अगर नापाकी को इन चीजों से खत्म करना चाहे तो खत्म करना मुमकिन है। तो अगर किसी शख्स के पास पानी नहीं है लेकिन सिरका है, और सिरके से अगर वो नापाकी को धोना चाहे और धोकर पाकी हासिल करना चाहे वो कर सकता है। इसलिए कि ये माए चीज है, ये बहने वाली चीज है, ये पतली चीज है, और इससे नापाकी दूर हो सकती है। लिहाजा इन चीजों से नापाकी अगर दूर करना चाहे तो कर सकता है। हाँ, अगर सिरका या अरके गुलाब या नारियल का पानी इन चीजों से कोई शख्स वजू करना चाहे या गुसल करना चाहे तो गुसल या वजू नहीं कर सकता। वजह उसकी क्या है? वजह उसकी यह है कि तहारत की दो किस्में हैं, नंबर एक तहारत हुक्मिया और नंबर दो तहारत हकीकिया। तहारत हुक्मिया का मतलब किसी शख्स पर वजू लाजिम हो जाए या गुसल लाजिम हो जाए। अब अगर कोई शख्स तहारत हुक्मिया हासिल करना चाहता हो यानी वजू या गुसल करना चाहता हो और पानी की बजाय सिरका या उस जैसी कोई चीज इस्तेमाल कर बाकी हासिल करना चाहता हो तो उसके लिए दुरुस्त नहीं है, पानी ही इस्तेमाल करना जरूरी हो। लेकिन अगर तहारत हकीकिया हो यानी कोई नापाकी लगी हो, पेशाब पाखाना लगा हो, खून लगा हो या कह या ऐसी कोई नापाक चीज लग गई हो तो तहारत हकीकिया ये सिरका या गुलाब वगैरह से हासिल हो सकती है। उसी को बयान कर रहे हैं, ये बात पहले मालूम हो चुकी है, सिरका या अरके गुलाब वगैरह ऐसी पाक माए, माए के माने हैं बहने वाली चीजों से तहारत हुक्मिया यानी वुदू और गुसल हासिल नहीं हो सकती, ताहम तहारत हकीका हासिल हो सकती है। अगर कोई माए चीज ऐसी हो जो बदाते खुद ताहिर भी हो और बहने वाली भी हो लेकिन उससे नजासत का ऐन और अज्जा को बदन और कपड़े वगैरह से अच्छी तरह छुड़ाना और साफ करना मुमकिन ना हो तो उससे भी तहारत हासिल करना जायज नहीं। अब आपको आप ये सोचेंगे कि सिरका है या अरके गुलाब है, अगर उससे बदन या कपड़े वगैरह को धोया जाए तो पाक हो सकता है, नापाकी दूर हो सकती है। तो इसी तरह घी भी होता है, तेल भी होता है, दूध भी होता है, ये भी तो पाक है, ये बहने वाली भी चीज, बहने वाली चीज है, अगर उससे भी कोई शख्स अगर नापाकी दूर करना चाहे तो कर सकते हैं। लेकिन कहते हैं कि अगर कोई माए चीज ऐसी जो बजाते खुद ताहिर भी हो, पाक दूध पाक है और बहने वाला भी है लेकिन उससे नजासत का ऐन खत्म नहीं हो सकता, नजासत की अज्जा दूर नहीं हो सकती, बल्कि घी तेल ऐसी चीज है या नजासत को और बढ़ा सकते हैं। ये चिकनी चीजें हैं, ये नजासत अगर वहां वो घी लगा हुआ है, अगर उस नापाकी वाली जगह से अगर किसी दूसरी जगह लगे तो उसको चीज को भी नापाक कर सकती है, ये नापाकी को बढ़ाने वाली चीज है। लिहाजा इन चीजों से अगर कोई चीज पाखाना या पेशा वगैरह साफ करना या धोना चाहे तो नहीं धो सकते हैं, ऐसी चीजों के इस्तेमाल के बावजूद वो चीज बदस्तू नजिस रहेगी, नापाक रहेगी। ये तो थी तफसील नजर आने वाली नजासत यानी नजासत मरिया के बारे में। लेकिन अगर वो नजासत नजर न आने वाली हो जैसे नजासत गैर मरिया कहते हैं, जैसे पेशाब वगैरह, खा वो नजासत गलीदा के अकसाम में से हो या नजासत खफीफा, तो इससे पाकी हासिल करने के लिए पानी या पानी जैसी पतली बहने वाली किसी भी ऐसी पाक चीज से जिससे नजासत का असर जाहिर करना मुमकिन हो से तीन मरतबा इस तरह धोना जरूरी है कि एक मरतबा के तीसरी मरतबा धोने के बाद इतना निचोड़ा जाए कि उससे कतरे आने बंद हो जाए और हर दफा नया पाक पानी इस्तेमाल किया जाए। फरमा इससे पहले जितने भी मसाइल बयान हुए वह नजासत मरिया से मुतालिक बयान हुए, दिखने वाली नजासत के मुतालिक, यहां से बयान कर रहे हैं कि नजासत गैर मरिया हो, न दिखने वाली नापाकी हो, जैसे पेशाब है का वो नापाक नजासत गैर मरिया
नजासत खफीफा हो या नजासत गलीजा, उससे पाकी हासिल करने के लिए पानी या पानी जैसी चीजें, जैसे सिरका है, अर्के गुलाब है जो कि पाक भी होता है, बहने वाला भी होता है, उससे पाकी हासिल करने का तरीका यह है कि उसको 3 मरतबा धोया जाए। नजासत गैर मरिया, दिखने वाली नजासत नहीं, नजासत मरिया है वहां तो ऐन नापाकी को खत्म कर दो, पाकी हासिल हो जाएगी। यहां नजासत गैर मरिया है, नजर नहीं आ रही है नापाकी खत्म हुई या नहीं, उसका तरीका यह है कि उसको 3 मरतबा धोवो और हर मरतबा नया पानी ले और 3री मरतबा धोने के बाद इतना निचोड़ा जाए कि कतरा आना बंद हो जाए, यानी बहुत ज्यादा निचोड़े। अगर इस तरह अगर कोई आदमी साफ करता है तो नजासत गैर मरिया से भी पाकी हासिल कर लेगा। 3 मरतबा धोने और निचोड़ने वगैरह का मसला उस वक्त है जब पानी जारी ना हो, यानी पानी एक जगह ठहरा हुआ हो, एक बर्तन वगैरह में हो, तो आप 3 मरतबा कपड़े के ऊपर या किसी चीज पर पानी डालेंगे और हर मरतबा नया पानी डालेंगे, फिर उसको 3री मरतबा अच्छी तरह निचोड़ेंगे। अगर पानी जारी हो यानी वो बहने वाला पानी, मतलब जैसे हमारे जमाने में खुले नल के नीचे नापाक कपड़े को रख दिया जाए, नल चालू कर दिया नीचे कपड़ा रख दिया, या नहर या दरिया में डाल दिया जाए, या कोई नहर में था या दरिया या नदी वगैरह में था या समंदरी लहर के सामने कर दिया जाए और उस कपड़े पर इतना पानी बह जाए कि नजासत दूर हो जाने का इत्मीनान हो जाए, यानी नल चालू कर दिया या समंदर में डाल दिया, अब उसके ऊपर से इतना पानी गुजरा कि आपको ऐसा इत्मीनान हो गया कि अब तो नापाकी खत्म हो गई होगी, तो कपड़ा पाक हो जाएगा। यहाँ 3 मरतबा धोना और 1 मरतबा निचोड़ना जरूरी नहीं है, निचोड़ने की भी जरूरत नहीं। इसी तरह वॉशिंग मशीन में इस तरह कपड़े डाले जाए कि मशीन चल रही हो, मशीन ऊपर नल खोल दिया हो और नीचे से गंदा पानी बाहर निकल रहा हो, उस सूरत में भी नजासत के दूर हो जाने का इत्मीनान हो जाने पर कपड़ा पाक हो जाएगा, निचोड़ने की भी जरूरत नहीं। वॉशिंग मशीन में कपड़ा डाला, ऊपर से नल चालू है और नीचे से पानी निकलता है, अगर इस तरह मुहे और कपड़े के ऊपर से इतना पानी बह जाए कि आपको इत्मीनान हो जाए कि नापाकी खत्म हो गई होगी, तो कपड़ा पाक हो जाएगा, उसको निचोड़ने की भी जरूरत नहीं, इसलिए कि माए जारी उसके ऊपर से गुजरा है। इस तरह वो मसाइल आपके सामने बयान कर दिए गए कि जिनसे जो वो नापाकी हो जो धोने से पाक होती हो। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि आने वाले मसाइल और आने वाली तमाम बहस बआसानी हमारी पूरी करा दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.